बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं सजाद मिराक और आप हमारा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं सजाद बाइक रिपेयरिंग। मैंने आज आपको ना होंडा प्राइटर के साउंड के बारे में बताना भाई साउंड उसका क्यों ख़राब है और किस चीज़ की आवाज़ें आ रही हैं, किस चीज़ की आवाज़ें अंदर ऐड हैं, तो वो मैं आपको बताऊंगा इसी वीडियो के अंदर। तो उससे पहले मेरी एक आप दोस्तों से गुजारिश है कि जो दोस्त अब आप चैनल पर नहीं हुआ है वो चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कर लें, वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुँचता रहे। तो आइए अब हम चलते हैं आप क्लासेस की तरफ। हम आपको पहले साउंड चेक कराते हैं, फिर हम बताएंगे आपको कि किस चीज़ की आवाज़ है और ये किस तरह ख़त्म होगी। जी तो दोस्तों ये इसकी है मुख्तलिफ आवाज़ गाड़ी का, इसका अपना साउंड नहीं है, ये मुख्तलिफ आवाज़ें निकाल रही है बाइक। इसकी जो है टाइमिंग चैन वो बात कर रही है, इसकी हम टाइमिंग चैन न्यू डालेंगे, लेकिन आप साथ आपको ये भी बताएंगे कि एक चीज़ और आपने इसके अंदर ऐड करनी है, वो हम साथ डालेंगे तो इसकी जो आवाज़ है ना वो ज़्यादा अच्छी हो जाएगी और ज़्यादा टाइम इसका साउंड अच्छा रहेगा। इसकी टाइमिंग चैन जल्दी ख़राब नहीं होगी, तो अगर वो नहीं डालोगे तो फिर ये इसका प्रॉब्लम है, क्योंकि जो भी न्यू मॉडल है ना प्राइटर सब बहुत जल्दी इसके जो है टाइमिंग चैन आवाज़ कर जाते हैं। अगर हम वो डालेंगे तो फिर ये दोबारा जल्दी आवाज़ नहीं करेगा। तो हम दिखाते हैं आपको इसको ओपन करके। टाइमिंग चैन के लिए इसका पहले मैग्नेट टॉपा ओपन करना पड़ेगा, फिर उसके बाद हम इसका जो है मैग्नेट वो ओपन करेंगे। तो मैग्नेट के बाद फिर हम इसकी जो है चैन वो निकालेंगे, तो इंशाल्लाह फिर हम बताएंगे हमने किस कंपनी की डालनी है, ये भी साथ साथ हम आपको इंफॉर्मेशन देंगे। तो जी चैन इसकी ओपन हो चुकी है और इसकी रोलर बोर्ड से भी बाहर आ गई हैं। तो अब हम देखते हैं इसको हमने कौन सी चैन डालनी है इसमें बेस्ट रहेगी, वो हम आपको भी बताते हैं। अच्छा जी दोस्तों, हम आपको बताते चलें कि इसके अंदर हमने टाइमिंग चैन डालनी है, रूलर बोर्ड से डालने हैं और इसके अंदर हमने अटैचन राड भी डालना है। ये इसका राड सही नहीं है, राड टाइट हो जाता है, राड फंस जाता है अंदर हीट हो गई। जब ये हीट होकर फंस जाता है तो ये वर्किंग नहीं करता, तो लिहाजा हम इसको हम चेंज करेंगे। तो चेंज करेंगे, इसके मुतबादिल हम इसको डालेंगे राड लिफान का। स्प्रिंग और राड दोनों चीज़ें हम नहीं डालेंगे, तो ये इसके अंदर सही काम करेगा। टाइमिंग चैन जल्दी इसकी ख़त्म नहीं होगी, लूज नहीं होगी और आवाज़ जल्दी नहीं करेगी। तो लिफान की गोटे डालेंगे हम, उसके बाद हम इसको उडीटर की जो है चैन डालेंगे, उडीटर कंपनी की, जो है वो बहुत बड़ा अच्छा बन जाता है इसके साथ। तो हम ये डालेंगे इसके अंदर। आइए अब हम आपको दिखाते हैं इसको इंस्टॉल करने का हम तरीका भी आपको बताएं। ये राड हम इसका न्यू डाल रहे हैं, तो राड के साथ हम इसका स्प्रिंग भी न्यू डालेंगे, क्योंकि इसका स्प्रिंग भी सही नहीं है। ये इसका ओल्ड स्प्रिंग है, ये इसका न्यू स्प्रिंग है। तो ये ओल्ड जो है ना ये बहुत ज़्यादा नरम है, फ्लेक्सिबल ज़्यादा है, और ये थोड़ा सा हार्ड है, ये इसके लिए बेस्ट रहेगा हार्ड स्प्रिंग। ये स्प्रिंग डालेंगे इसके अंदर। तो अब हम इसको गाड़ी को सेट कर रहे हैं इंशाल्लाह। ये जो बाइक है ना अभी ये नए से भी ज़्यादा बेहतर साउंड बनाएगी पहले से भी, ये बिल्कुल साउंड प्रूफ हो जाएगी अब गाड़ी। ये देखिए दोस्तों ये किस तरह वर्किंग कर रहा है, इसका अटैचन और राड इसने अंदर वर्किंग करनी होती है। तो लिहाजा जो ओल्ड था वो वर्किंग नहीं कर रहा था, वो एक साइड पे जाम हुआ खड़ा था क्योंकि वो हार्ड हो चुका था राड। ये तो दोस्तों गाड़ी का आप साउंड चेक कर सकते हो, गाड़ी बिल्कुल साउंड प्रूफ हो चुकी है। जिस तरह के आप इसमें पहले एक्स्ट्रा आवाज़ें थी मुख्तलिफ से, अब वो बिल्कुल खामोश हो चुकी है। अब सिर्फ इसकी अपनी आवाज़ है बाइक की, तो इसमें कोई एक्स्ट्रा आवाज़ नहीं है। तो लिहाजा हम आपको ये बताएंगे इस वक्त के जो
जो हमने इसमें पार्ट्स डाले हैं वो अच्छी कारकर्दगी के डाले हैं, मुनासिब रेट में अच्छा काम करते हैं। तो आपने इसका साउंड चेक कर लिया होगा, अब ये बिल्कुल साउंड हो चुकी है। दोस्तों ये था हमारा होंडा प्राइडर का प्रोसेस, जो हमने इसको साउंड करना था वो बाइक बिल्कुल साउंड हो चुकी है। बिल्कुल इसका अपना साउंड है, कोई इसमें एक्स्ट्रा आवाज़ नहीं है। तो ज़्यादा ये जो हमने पार्ट्स डाला है बिल्कुल मुनासिब रेट में है और ओरिजिनल से भी अच्छा ज़्यादा चलने वाला है। तो हम आपसे ये कहेंगे कि अगर आपने गाड़ी साउंड करनी हो अपनी तो इसके साथ का पार्ट्स डाल सकते हैं, बेफिक्र हो गए, किसी किस्म की कोई टेंशन है। तो इंशाल्लाह हम आपके लिए नेक्स्ट वीडियो रहेंगे, इससे भी अच्छी को होगी मालूमाती वीडियो। तब तक के लिए हम आपसे इजाज़त चाहते हैं। अल्लाह हाफ़िज़।